हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू टेक्निकल नगेट। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है पीसी केबल्स एंड कनेक्टर्स। लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो बनाया था जो था पीसी इंटरफेस के बारे में, ये उसका थोड़ा कंटिन्यूएशन होगा और थोड़ा और डिटेल में होगा। तो चलो शुरू करते हैं आज का हमारा टेक्निकल नगेट। तो दोस्तों सबसे पहले कनेक्टर्स की बात करूंगा। यहाँ पे मैंने 6 कनेक्टर्स बताए हुए हैं और उनमें सबसे पहले मैंने बात किया है डिस्प्ले पोर्ट की। अगर यहाँ पे देखोगे तो ये है डिस्प्ले पोर्ट, ये है आपका सबसे लेटेस्ट बोला जाएगा पोर्ट जो आफ्टर HDMI आया है एंड ये सेम क्वालिटी वैसे देता है जैसे HDMI देता है। तो आजकल के ग्राफिक कार्ड्स में आपको डिस्प्ले पोर्ट मिला जाएगा और यहाँ पे जो मैंने दिखाया ये मिनी HDMI है, जो HDMI का छोटा वर्जन है जो कोई डिवाइसेस में यूज़ किए जाते हैं। दूसरी चीज़ मैं बात करूँ तो RCA केबल के बारे में बात कर रहा हूँ, जो है ये वाला येलो रेड वाइट। ये पहले मैं बहुत यूज़ करता था, पहले हम टेलीविजन में अभी भी पोर्ट्स आते हैं ये, लेकिन ज़्यादातर बचपन में हम DVDs कैमकॉर्डर्स वो सब कनेक्ट करते थे तो बहुत मैं देखता था। आजकल की टेक्नोलॉजी ज़्यादातर मेरा टाइम तो USB में ही चला जाता है, USB HDMI DP एंड ऑल। तो ये RC केबल जो येलो जिसके लिए होता था वीडियो के लिए एंड रेड एंड वाइट होते थे ऑडियोज़ के लिए। दूसरी HDI 5 की बात करूँ तो वो कुछ नहीं, हमारा ये VJ केबल्स ही है जो यहाँ पर है, जो एनालॉग सिग्नल डिस्प्ले के लिए यूज़ होते हैं। लेकिन वापस मैं बता देता हूँ, जो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, VJ का क्लैरिटी इतना अच्छा नहीं है जितना क्लैरिटी हमको DP और HDMI पोर्ट देगा। और एक और चीज़ बता देता हूँ, DP एंड HDMI दोनों ही ऑडियो प्लस वीडियो केबल्स है या पोर्ट्स है जो दोनों डेटा ट्रांसफ़र करता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे मैंने मिनी डेन 6 लिखा हुआ है जो कॉम्शिया का ही है, जो ये वायर्स है, ये पोर्ट्स है, कनेक्टर्स है। एक्चुअली ये बहुत आउटडेटेड हो गए, आज के टाइम पे देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन जो भी है अब कॉम्शिया में दिया है तो हमको देखना पड़ेगा। दूसरी चीज़ मैं अगर बात करूँ आपसे वो है केबल्स में, तो कंपोनेंट केबल्स, कंपोजिट केबल्स एंड कोएक्सियल केबल। अभी कोएक्सियल केबल यहाँ पे आ गया, ठीक है। सबसे पहले मैं बताता हूँ कंपोनेंट केबल जो ये वाले केबल्स है। एक्चुअली ये केबल मैंने सबसे पहले देखा था जब मेरे डैड ने मुझे प्ले स्टेशन मुझे गिफ्ट किया था। वाओ, दैट वाज अ डिफरेंट डेज। वो टाइम पे हम वो कैसेट वाले वीडियो गेम से जब प्ले स्टेशन में आया था जिसमें CD का टेक्नोलॉजी यूज़ होता था एंड मैंने ये टाइप का केबल देखा था, तो ये चीज़ मेरा प्ले स्टेशन में जाता था और ये टेलीविज़न में। फिर मेरे डैड ने मुझे PlayStation 2 ला के दिया, उसमें भी सेम ऐसे ही कुछ था। फिर बाद में दूसरी चीज़ अगर मैं कंपोजिट केबल की बात करूँ तो ये जो वन केबल है जिसमें सब कुछ आ जाता है, एवरीथिंग इज़ इनबिल्ट। देन इफ आई टॉक अबाउट कोएक्सियल केबल, तो कोएक्सियल केबल किसी ने अगर मेरा नेटवर्किंग वाला नेगेट देखा होगा तो उसको पता होगा मैंने कोएक्सियल केबल की बात की थी। कोएक्सियल केबल एक्चुअली इंटरनेट के लिए, या मतलब इन शॉर्ट पहले तो मैं बता दूं, जो तुम्हारा टीवी का केबल होता है, केबल आता है तुमको टीवी का, वो कोएक्सियल केबल के थ्रू आता है और यूजुअली ये इंटरनेट के लिए भी यूज़ होता है। तो दिस इज़ ऑल्सो वन मोर ऑफ दी केबल्स विच इज़ यूज। देन इफ़ आई टॉक अबाउट एक और मेरे को डिवाइस कनेक्टर के बारे में बात करना है जो मैंने लास्ट नगेट में भी बोल नहीं पाया था, मैं अभी बता देता, दैट इज़ PS2। देखने में अगर तुमने देखे बहुत लोगों ने देखा होगा, एक्चुअली आज के टाइम पे ये यूज़ नहीं होते हैं। PS2 वॉज यूज एक्चुअली फॉर माउस, जैसे यहाँ पे देखो ग्रीन कलर का ये माउस के लिए है और ये कीबोर्ड के लिए होता था। एंड अब सिस्टम्स में ये आता है, इसका एक पोर्ट आता है जो कंबाइंड हाइब्रिड आता है। तो ये पहले यूज़ होते थे, लेकिन अभी क्या हो गया, अभी माउस एंड कीबोर्ड हमारे USB के थ्रू आने लगे हैं। तो इसके बाद एडाप्टर्स एंड कनेक्टर्स के बारे में बात करूँगा। इसमें मेरा एक सीन हो गया था, मैं जब स्टार्ट में मैंने नया स्टार्ट किया था एंड आई वाज लाइक कि मैं सीख रहा था, मुझे से पार्ट टाइम कैश जमा करने थे। तो आई वेंट, तो मैंने एक लेडी थी, उसको ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल करना था, तो मैं बोला ओके फाइन आई डू इट। तो मैंने ग्राफिक कार्ड लाया, मैंने इंस्टॉल कर दिया PC में एंड ओ शिट, प्रॉब्लम ये हो गया कि जो मेरा जो उसका LCD स्क्रीन था उसमें से VGA पोर्ट था और जो ग्राफिक कार्ड मैंने लाया था उसमें VGA पोर्ट नहीं था। तो अब मैं इसको कनेक्ट कैसे करूँ? तो उस टाइम पे मैं बहुत स्ट्रेस्ड आउट हो गया था, लेकिन मेरे को थोड़ा गूगल करके पता चल गया कि एक एडाप्टर्स आता है जो कन्वर्ट करता है
जैसे कि यहाँ पर अगर आप देख सकते हो DVI टू HDMI, USB A टू USB B, USB A और B अगर किसी को नहीं पता होगा तो देख लेना गूगल करके। फिर USB टू ईथरनेट, USB के थ्रू मैं इंटरनेट जैक में डालूँ या जो भी है, एंड DVI टू VGA, और एक जो लिखा नहीं है यहाँ पे, आई कैन से दैट इज HDMI टू DVI या HDMI टू VGA। ओके, तो इन शॉर्ट मेरे को वो टाइम पे जो अडाप्टर काम आया था लेडी के लिए वो था HDMI टू VGA, एंड मैंने वो इंस्टॉल किया। एक्चुअली अडाप्टर ये एक्टिव अडाप्टर होता है, इनमें पावर भी दे दिया जाता है, तो यस आई वॉज सेफ। तो ये अडाप्टर्स तुमको काम आ सकते हैं, एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अलग अलग है HDMI टू VGA एंड DVI इनबिल्ड। ओके, सो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये नगेट पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करो, नॉलेजेबल लगा तो शेयर भी करो, लोगों को पता चलना चाहिए, लोगों को भी नॉलेज मिलना चाहिए। और आप एक्चुअली बोलूँ तो बहुत टाइम से मैंने वीडियो नहीं डाला है, एंड इट इज़ अ लॉकडाउन पीरियड, एंड मैं सोचा कि नाउ इट इज़ अ प्रोडक्टिव टाइम कि मैं मेरा नॉलेज शेयर कर सकूँ और आप देख सको। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बी सेफ। बाय बाय, और देखते रहिए टेक्निकल नगेट।